बेहतर होगा कि इंग्लिश क्या होती है बेहतर होगा आप यहाँ से चले जाएं, इन पंजाबी चंगे रहोगे जे तुम इतो चुप करके चले जाओगे चंगे रहोगे और बेहतर होगा इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं वेलकम टू माता कलसा इंग्लिश स्टडी सेंटर सो डियर स्टूडेंट्स आज हम सीखने जा रहे हैं हेड बेटर जब भी आपको ये बोलना पड़े बेहतर होगा तो आप यूज कीजिए हैड बेटर जैसे बेहतर होगा अगर आप अब यहां से चले जाए इन पंजाबी चंगे रहोगे जैसा तो चले जाओगे यू हैड बेटर गो नाउ बेहतर होगा आप चुप कर कर बैठ जाओगे चंगे रहोगे जो चुपचाप बैठे रहोगे यू हैड बैटर सिट साइलेंटली बेहतर होगा आप अपने साथ छाता लेकर जाएं बारिश होने की संभावना है यू हैड बेटर टेक एन अम्ब्रेला एज इट माई ट्रेंड टूडे बेहतर होगा कि आप पेट्रोल के लिए गाड़ी रोक लीजिए टैंक लगभग खाली है यू हैड बेटर स्टॉप फॉर पेट्रोल बेहतर होगा आप ये जॉब छोड़ दें यू हैड बेटर लीव दिस जॉब अगर आप किसी और के बारे में बताना चाहते हैं तो आप ही शी लगा सकते हैं इसमें सिंगलर प्लुरल नहीं होता क्योंकि हैड सिंगलर प्लुरल अकाउंटेबल अनकाउंटेबल सबके साथ लग जाता है ओनली हैड बैटर बेहतर होगा अगर वो ये जॉब छोड़ दे शी हैड बैटर लीव दिस जॉब बेहतर होगा वो मेरे पैसे वापस कर दे ही हैड बैटर रिटर्न माई मनी बेहतर होगा राम अगर मेहनत कर ले आने वाले एग्जाम के लिए राम हैड बैटर वर्क हार्ड फॉर द अपकमिंग एग्जाम्स। अगर आप हैड बैटर में नोट लगाना चाहते हो तो आप हैड बैटर के बाद नोट लगाओगे हेड के बाद नहीं जैसे बेहतर होगा अगर आप यहां और मत रुको चंगे रहोगे जैसे ना रुकोगे तो यू हैड बेटर नोट स्टे हेयर बेहतर होगा अगर आप एक्सरसाइज स्किप मत करो छोड़ो मत यू हैड बेटर नॉट स्किप योर रेगुलर एक्सरसाइज बेहतर होगा आप शराब मत पियो बढ़िया रहोगे चंगे रहोगे जो शराब ना पियोगे तो यू हैड बेटर नॉट ड्रिंक वाइन बेहतर होगा अगर रमन शराब ना पिए रमन अच्छा रहेगा रमन चंगा रहेगा जो शराब ना पीवे रमन हैड बेटर नॉट ड्रिंक वाइन अच्छा रहेगा अगर वो ये कंपनी ज्वाइन ना करे वो चंगी रहेगी जे कंपनी ज्वाइन नहीं कर दी शी हैड बेटर नॉट ज्वाइन दिस कंपनी बेहतर होगा अगर वो पैसे उधार ना दे वो चंगा रहेगा जब पैसे ना दे वे उधार ही हैड बेटर नाट लेंट मनी सो डियर स्टूडेंट्स अब अगर आपको कभी ये बोलना पड़े अच्छे रहोगे चंगे रहोगे बेहतर होगा तो आप यूज़ कीजिए हैड बेटर पर हैड बैटर तभी लगता है जब सिचुएशन एमरजेंसी हो और एक बात हैड बैटर एडवाइस देने के लिए होता है पर इन एमरजेंसी अगर कोई हैड बैटर से आपको एडवाइस दे अगर आप नहीं मानते तो प्रॉब्लम हो सकती है हैड बैटर एमरजेंसी में किसी को समझाने के लिए होता है